गुड मॉर्निंग फ्रेंड। आई होप आप सब ठीक होंगे। ये यहाँ पर बना रहे हैं हम नमकीन बरिया, नमकीन पकौड़ी, जिसमें हम थोड़ा सा बेसन और आटा दोनों मिक्स किए हुए हैं। इसमें प्याज नहीं डाले हैं, आज इसको वैसे ही बना रहे हैं बिना प्याज के। देखो, सुधांशु को तो ज़्यादा टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा, बट देखते हैं उनको पसंद आएगा कि नहीं। क्योंकि फ्रेंड मुझे फ़ीवर था तो मेडिसिन रात में खाए हुए थे, इस टाइम तो नहीं खाए हुए हैं अभी। तो वैसे भी कुछ करने का विशेष मन नहीं था, तो इसी वजह से इसको बना रहे हैं। प्याज भी नहीं इसमें डाले हैं। इसमें गरम मसाला थोड़ा सा, हल्दी पाउडर, नमक, जीरा, थोड़ी सी अजवाइन डाल दिए हैं। टेस्ट चेंज करने के लिए जीरा अजवाइन दोनों डाल दिए हैं। तो सुधांशु अपना तैयार होके आ गए हैं, पूछ रहे हैं क्या बना रही हैं। काढ़ा उनको बना के देना भी है। और फ्रेंड, आप अपना ध्यान रखिएगा, अपनी फैमिली का ध्यान रखिएगा, क्योंकि वायरल फीवर बहुत तेज़ी से को सरसों के तेल में बना रहे हैं, क्योंकि ठंडी में सरसों के तेल में ही ज़्यादा करके हम पकौड़ी या कोई भी वैसी चीज़ हो तो सरसों का तेल ज़्यादा यूज़ करते हैं, क्योंकि ठंडी में सरसों के तेल में बना के खाना चाहिए। सेहत के लिए सही रहता है। इधर सुधांशु का लंच पैक कर दिए हैं, लेकर जा रहे हैं उनको देने। इधर आ गए चाय बनाने। अब मेडिसिन हमें लेनी है। ठंडा था थोड़ा, फ्रिज से निकाले हुए थे, दूध दूध ठंडा था। इसी वजह से ऐसे ही किए। अपने लिए भी चाय बना रहे हैं। ये तो पर डे का ही है, एक बार चाय पीना ही पीना है, शादी चाय। अच्छा, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आप लोग एक कितने कप चाय पी लेते होंगे पूरे दिन में, ठंडी के मौसम में। गर्मी की तो नहीं पूछ रहे हैं आप सबसे। ये दूध बॉयल हो गया मेरा, दूध काफ़ी देर से पक रहा था। बंद कर दिए चाय मेरी। खैर, आप सब भी आइए, चाय ठंडी में चाय पी लीजिए। इधर खाना बना रहे हैं, लंच की तैयारी। दाल बनाएंगे आज फ्रेंड। एक ऐसी सब्ज़ी बनाएंगे कि आप लोग भी इसको एक बार ज़रूर बनाइएगा। गोभी, शिमला मिर्च, बैगन और आलू आलू सब मिक्स करके आप लोग बनाइएगा। जैसे आप पहले गोभी, ये बैगन को हम छील के बना रहे हैं इसमें, क्योंकि इसको छील के बनाएंगे तो टेस्ट अलग आएगा, और वैसे बनाएंगे तो टेस्ट बैगन का अलग आता है। आप कभी भी बना के देख लीजिए। छीला हुआ बैगन बनाइए और वैसे ही बैगन बनाइए बिना छीला हुआ, तो टेस्ट दोनों में अलग आएगा आपको। कलर तो अलग आता ही है, आप लोग जानते ही होंगे, बट टेस्ट भी अलग आएगा। इधर अदरक कद्दूकस कर रहे थे, तो मेरा तड़का हो गया था, सारे तड़के, जीरा मेथी हींग ये सब हो गया था। इधर हम गोभी डाल रहे हैं पहले, फिर उसके साथ में ही हम बैगन और शिमला मिर्च सब साथ में ही डाल दे रहे हैं, अदरक भी। अब ये इसको एकदम फ्राई करेंगे जब तक ब्राउन ना हो जाए। प्याज आपका ब्राउन हो जाएगा, शिमला मिर्च एकदम थोड़ी सी हो जाएगी, गोभी भी आपकी ब्राउन नहीं तो पक जाएगी आपकी गोभी। आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा ऐसे ही।
बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है। और इसमें आप गरम मसाला मत यूज़ करिएगा, सब्ज़ी मसाला यूज़ करिएगा। आप एक बार बना के ज़रूर कमेंट करिएगा कि आपकी सब्ज़ी कितनी टेस्टी बनी है। हम इसको ठंडी में अक्सर बनाते हैं, मुझे बहुत पसंद है शिमला मिर्च। क्योंकि कुछ सब्जियां ऐसी होती हैं जो ठंडी में ही अच्छी लगती हैं, गर्मी में थोड़ा कम अच्छी लगती हैं। ठंडी में भाई चाहे जो सब्जी बनाइए आप, उसका टेस्ट और भी अच्छा लगता है, क्योंकि धनिया की पत्ती मेन चीज़ होती है ठंडी में। गर्मी में मिलती है लेकिन ठंडी में ज़्यादा स्वाद धनिया की पत्ती से ही सब्जी में आता है ज़्यादा करके। यहाँ पर पीछे देख रहे होंगे आप, कुछ काम हो रहा है। हम नमक डाल दिए ताकि वो शिमला मिर्च, क्योंकि अदरक जब आप डाल देते हैं ना तो अदरक उस पर कढ़ाई में लगने लगता है। कितना भी आप कोशिश करिए कि ना उस चिपके, लेकिन अदरक जब आप डाल देते हैं तो लगने लगता है। इसीलिए क्योंकि बारीक पीसी हुई रहती है। ये सब्ज़ी मसाला डालना है। अब हल्का सा हल्दी, क्योंकि सब्ज़ी मसाले में वैसे ऑलरेडी हल्दी मिली हुई रहती है, फिर भी डाल देते हैं थोड़ा सा। वो भी हर सब्ज़ी में नहीं डालते हैं। इसमें हल्का सा थोड़ा सा पानी ऐसे मसाला पकने के लिए थोड़ा सा पानी हल्का सा डाल दिए हैं। इसको अच्छे से चलाते रहेंगे आप ना, तो बहुत ही अच्छी आपकी सब्ज़ी बनेगी। ये देखिए, अभी ये सारा आपका जो इसमें थोड़ा सा पानी डाले हुए हैं, ये सारा पानी अब ऑब्जर्व कर लेगा, सूख जाएगा मतलब। गैस धीम करके, एकदम गैस धीम करके बनाइए। इधर फिर चाय पीने की इच्छा कर गई मेरी क्योंकि ज़्यादा टाइम लग गया था किचन में चाय पीने के बाद फिर चावल हो गया था फ्रेंड, उसको नमक दिया, रोटी बना रहे हैं, चल रहे हैं। सुधांशु आ गए हैं। जो फीवर है जान लीजिए फ्रेंड, फीवर की वजह से कुछ भी खाने का टेस्ट नहीं अच्छा लग रहा है। आप लोग समझ ही सकते हैं, जब फीवर रहता है तो कोई भी खाने का कितना भी अच्छा खाना आप बनाइए, कुछ भी बनाइए, टेस्ट नहीं अच्छा लगता। रोटी बना रहे हैं। इसके बाद आज बिल्कुल पढ़ाई नहीं हुई है फ्रेंड, क्योंकि जब तबीयत ही नहीं ठीक रहती तो पढ़ने की इच्छा भी नहीं करती है। ये समझ लीजिए कि बिल्कुल अंदर से इच्छा ही नहीं कर रही है पढ़ने की। बुक उठाते हैं, मन ही नहीं करता कि पढ़ें। मन जब नहीं करता तो बेफालतू उसको जैसे रीडिंग करने से या उसको पढ़ने से क्या फ़ायदा जब हमें याद ही नहीं रहेगा। आप सब समझ सकते हैं, फीवर इतना इस समय सबको हो रहा है। सब बचा के रखिए, थोड़ा ठंडी में बच्चों को ध्यान ज़रूर दीजिएगा। आप सब भी काढ़ा बना के पीते रहिएगा। आप सब भी यही खाना खा
वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। आप सबको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब और दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा। जय श्री राम। टेक केयर। बाय बाय।